एक बार की बात है, एक छोटी सी चिड़िया जंगल में रहती थी। वह रोज सुबह उठकर दाने चुगती और अपने बच्चों के लिए खाना लाती। एक दिन जंगल में आग लग गई। सारे जानवर डर कर भागने लगे। लेकिन चिड़िया ने हार नहीं मानी। वह पास की नदी से अपनी छोटी सी चोंच में पानी भरकर आग बुझाने लगी। सब जानवर उस पर हंसने लगे, पर चिड़िया बोली, मैं अपनी तरफ से कोशिश तो कर रही हूं। उसकी हिम्मत और लगन देखकर बादलों को दया आ गई और जोर की बारिश होने लगी। आग बुझ गई और जंगल बच गया। सब जानवर चिड़िया की तारीफ करने लगे। छोटी कोशिश भी बड़ा बदलाव